मुंबई से दिल्ली जाने के टिकट तुरंत मिलेगा दोस्तों। ऐसे यात्री जो मुंबई से झांसी ग्वालियर होते हुए नई दिल्ली जाना चाहते हैं, तो उनके लिए मुंबई सीएसएमटी से डेली 2 ट्रेन रहती है। ट्रेन नंबर 12,137 पंजाब मेल, जो डेली मुंबई सीएसएमटी से शाम 7:35 पे निकलती है और झांसी होते हुए नई दिल्ली तक जाती है। और दूसरी ट्रेन मुंबई सीएसएमटी से झांसी ग्वालियर होते हुए नई दिल्ली के लिए ट्रेन नंबर 11,057 अमृतसर एक्सप्रेस है, जो मुंबई से एसएमटी से शाम 11:30 पर निकलती है। और भोपाल झांसी ग्वालियर होते हुए नई दिल्ली तक जाती है। तो जो यात्री मुंबई से झांसी ग्वालियर होते हुए नई दिल्ली तक जाना चाहते हैं, तो वो अपना टिकट इन दोनों ट्रेन में बुक करके यात्रा कर सकते हैं।